तुम्हें पता है ये उल्टा क्यों डला हुआ है? तेरी को हमको नहीं पता है कैसे डला। हम बताओ उल्टा क्यों डला। हाँ बताओ। चरस पी लिया। क्या? चरस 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 पी लिया तो डला ये उल्टा। तेरी को बेइज्जती हो रही है। मैंने ना पीठ दर्द की गोली खाई, कहीं पेट में ना आ जाए, इसलिए मैं वहां डला। और ये लोग मुझे चरसी समझ बैठे, साले निकम्मे कहीं के।